Good morning, dear students. In the last class, we had discussed about your element, and in that we had discussed that element is a pure substance and all the elements are grouped together in one place, that is called periodic tables. And these elements are again divided into three types, that are metal, these are non-metals, and another ones are metalloid. And I have already told you, you will be discuss details all this thing in the periodic classification unit of first year. Clear? Just for your knowledge, I will say, in the periodic table you have find this kind of structure. So if I am correct, you will find this kind of periodic table. In this you will have two column here and you will have six column here. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, and in between this you will have 10 columns. So just try to recall, you all these things you will be discussed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, I hope now it is 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, another one, 10. So 10 column will be at this place, 6 column will be at the right hand side, and 2 column will be at the left hand side, and there will be 7 rows. So if you will recall to your previous knowledge, I am not going to detail to this, there were 18 columns and 7 rows. Rows are called period and 18 columns are called groups. There are different groups are there. So why I am discussing here, if you will see now periodic table, the metals will be at the right hand side. So right hand side elements are metal and left hand side elements are non-metal. Remember, right hand side elements are metal, left hand side elements are non-metal. And in between this area, some metalloids are present. So what you will say, the metallic character will decrease, or metal ka jo character hota hai, wo left to right decrease karega, and non-metal ka jo character hai, wo left to right increase karega. This area is meant for metal. Just for your knowledge, I am saying, this area is meant for metal, this area is meant for non-metal. Clear? So, इसके बारे में periodic classification में तुम्हें detailed discussion किया जाएगा. That is a separate unit that will be taught in the plus 2 first year or in class 11. Now, we will discuss another pure substance, that is your compound. What is a compound? And I have already discussed that a compound is a pure substance. This is the first thing. A compound is a pure substance. ये एक pure substance है, मतलब तुम इसको physically distinguish नहीं कर सकते. Pure substance where two or more elements are chemically bonded together. Are chemically bonded together in a definite ratio of their mass. मैं इसको डिटेल में समझाऊंगा. First of all, it is a pure substance. और ये कहां से बनेगा? एलिमेंट से बनेगा. वो एलिमेंट सेम टाइप का भी हो सकता है और अलग अलग टाइप का भी हो सकता है, इसीलिए मैंने सिर्फ यहां पे लिखा है टू और मोर एलिमेंट्स आर केमिकली बॉन्डेड. मतलब यहां पर बॉन्डेड का बॉन्ड से, केमिकली बॉन्डेड का मतलब है, यहां पे एक टर्मिनोलॉजी आता है, बॉन्ड से बॉन्डेड आया है. और सिंपली बॉन्ड का मतलब होता है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन. Bond ra mane hela force of attraction. You can use this word in your daily life also. Jemti ki
आई हैव ए गुड बॉन्डिंग विथ माय ब्रदर माने मोर भाई प्रति बेसी अट्रैक्शन अच्छी। आई हैव ए गुड बॉन्डिंग विथ माय नेबर माने मोर पड़ोसा सहित पड़ोसी घर सहित भल संपर्क अच्छी बा बहुत फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अच्छी। सो व्हेन एवर देयर इज ए फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वर्ड इज यूज्ड यू कैन से यूज द और यू कैन यूज द वर्ड बॉन्ड। सो व्हेन टू और मोर एलिमेंट्स जेते बेले दुई किंबा दुई रु अधिक एलिमेंट गोटिए स्ट्रॉंग आकर्षण शक्ति द्वारा बांधी है कि रहिबे सही सब्सटेंस के कहा जिबा कंपाउंड बा दुई रु अधिक एलिमेंट गोटे स्ट्रॉंग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन द्वारा बांधी है कि जदि रहिले ताहले आमे ताके गोटे कंपाउंड कहमा बुझियाला। सो व्हेन टू और मोर एलिमेंट्स आर केमिकली बॉन्डेड टुगेदर गोटे जगार दुई रु अधिक एलिमेंट जदि बांधी रही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन माने आकर्षण शक्ति द्वारा बांधी जदि रही भितर भल बॉन्डिंग जदि रहला ताहले आमे ताके गोटे कंपाउंड कहमा। इने आ गोटे इम्पोर्टेंट रहला इन ए डेफिनाइट और दे आर बॉन्डेड टुगेदर इन ए इम्पोर्टेंट इज इन ए डेफिनाइट रेसियो ऑफ दे आर मास माने तांकर मास रो रेशियो भी फिक्स्ड रहबा एमती नाही कि रैंडमली दुईटा एलिमेंट बॉन्ड हि जिबे आ उसके कंपाउंड को हि जिबा नाही जेन दुईटा एलिमेंट बॉन्ड बा बॉन्डिंग करबे बा जेन दुईटा एलिमेंट भितरे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रहबा सी एलिमेंट मानकर मास रो रेशियो समान रहबा रेशियोटा फिक्स्ड रहबो से माने सही रेशियो हेले जाय कंबाइन करि पारिबे। मोर एग्जांपल देबी हाइड्रोजन गोटे एलिमेंट अच्छी आउ ऑक्सीजन गोटे एलिमेंट अच्छी हाइड्रोजन एलिमेंट आउ ऑक्सीजन एलिमेंट व्हेन दे कंबाइंड विथ ईच अदर दे विल गिव एच टू ओ तो हाइड्रोजन एलिमेंट आउ ऑक्सीजन एलिमेंट गोटे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन द्वारा बांधी अच्छन आउ जेन फोर्स ऑफ अट्रैक्शन द्वारा से बांधी रहले दैट इज कॉल्ड H2O जहाँके आम वाटर कहूँ। क्लीयर यही जगार तो यांगर भितर हाइड्रोजेन और अक्सीजेन भितर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अच्छे बट वन इम्पोर्टेंट थिंग इज दैट हाइड्रोजेन रस ये जगार 2 आउ अक्सीजेन रस ये जगार हो 16 मुझे तुमको बुझेबि मास के 2 आउ मास के 16 कराएसी जे हाइड्रोजेन रस है 2 आउ अक्सीजेन रस है 16 तो तांकर मास हाइड आई एम अगेन रिपीटिंग आई एम राइटिंग इट अगेन हाइड्रोजन मास इज 1 एक्चुअली बट हियर 2 हाइड्रोजन प्रेजेंट H2 हाइड्रोजन आर प्रेजेंट दैट्स व्हाई द मास इज 2 × 1 = 2 ऑक्सीजन मास इज 16 एंड हियर 1 हाइड्रोजन इज प्रेजेंट दैट्स व्हाई मास इज 16 सो हियर यू विल फाइंड that this how now you can ask me that sir how you will know it is 2 and it is 16 we will discuss it another class for the timing you just memorize hydrogen mass is 1 oxygen mass is 16 and here 2 hydrogen are present that's why mass is 2 and here 1 oxygen is present that's why mass is 16 so what is the mass ratio then mass ratio is 2:16 that is 1:8 okay so what do you find here the mass ratio of hydrogen and oxygen in water is 1:8 ta mane eta hala jodi hydrogen and oxygen 1:8 ratio by mass combine karibe tahale jai water formation hobo without this ratio water cannot form mane gote question a student can ask sir can I say 3 hydrogen plus 1 oxygen is water no although hydrogen and oxygen both are present here but it is not water because here 3 hydrogen 1 oxygen there mass ratio is 3:16 which is not 1:8 yes you can say sir 4 hydrogen and 2 oxygen can I say it will be form water yes it can form water how 4 hydrogen means mass 4 2 oxygen means 32 so 1:8 so whenever 1:8 ratio is maintained between hydrogen and oxygen the compound form is called water here you can have 2 water molecule
Okay, now I hope you are getting the things that there should be a definite ratio of their mass. The mass ra definite ratio rahiba jaruri hai gote compound heba pai. I am going to another example, and remember two element can form more than one type of compound also. Let's go to one of the example. Carbon and oxygen. When carbon and oxygen they will combine, they can form two type of compound. One is carbon monoxide, another one is carbon dioxide. So in carbon the mass is your carbon 12 and oxygen mass is 16. So the ratio is 3:4. And here carbon mass is 12, oxygen mass is 32. Because one oxygen mass is 16, so 2 oxygen is 32, and the ratio will be 3:8. So here you can ask a question, when carbon and oxygen combined in a ratio of their mass, that is 3:8, the compound is called what? Carbon dioxide. So from the same two element you can have more than one compound, and this compound are, how they are different from each other, they have a different mass ratio. So always remember, there should be a definite ratio of their mass. Whatever the elements they are combining, jo bhi element mane combine karuchan, tankar mass re definite ratio rahiba jaruri hai. Is it clear to all? Okay, one more fundamental thing you will understand here, that whenever two elements are combining together to form a compound, they will lose their identity. माने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन वाटर फॉर्मेशन करी सल्ला परे हाइड्रोजन तार आइडेंटिटी हरे बसवा और ऑक्सीजन तार आइडेंटिटी हरे बसवा. माने वाटर रे हाइड्रोजन रो प्रॉपर्टी आउ नाही रहे और ऑक्सीजन रो प्रॉपर्टी ने आउ नाही रहे. वाटर रो गुटे इंडिविजुअल प्रॉपर्टी रहबा. माने आफ्टर फॉर्मिंग द कंपाउंड द एलिमेंट्स लूज देयर इंडिविजुअल आइडेंटिटी. माने कंपाउंड फॉर्मेशन हेला परे आउ आमे वाटर रे हाइड्रोजन आउ ऑक्सीजन किछि कहि नै पारु. वाटर गुटे सिंगल मॉलिक्यूल कहा जिबा बा सिंगल कंपाउंड कहा जिबा. यार एग्जांपल बुझवार लागि हेले, यू नो दैट ऑक्सीजन हेल्प इन बर्निंग. ऑक्सीजन हेल्पफुल टू बर्निंग. ऑक्सीजन जळबारे सहाय्य करसी. एंड यू नो हाइड्रोजन that get itself burn. Hydrogen nije jalsi au oxygen jalbare sahajya karsi, kintu pani nije kana karsi, it will stop fire. Mane ye niyake libhasi. To inu tumhe example mote lagu je clearly bujhi heitiba je element mane combine kala pore jen compound tayari hela tar properties jen gude individual properties rahiba jen ne ki corresponding element mane nijar identity harai basbe. I hope you all are clear with about the compound. Okay, it is a pure substance. I am repeating the definition. It is a pure substance where two or more elements are chemically bonded together in a definite ratio of their mass. Definite ratio of their mass nahi kahile bhule jiba. Remember, you have to mention that the elements are combining in a definite ratio of their mass. Now one more thing, on the way of combining, element माने किंती combine करुचन, सही basis रे compound के तीन टा type रे basically discuss करासी. Compound are of three types. Actually, on the basis of bonding, if I will say broadly, there will be only two types. One is your ionic compound, and another one is your covalent compound. एंतिया करे दुईटा टाइप रा compound अछि, गुटे हला covalent compound आ गुटे हला ionic compound. इनो में आउडे स्पेसिफिकली गुटे कैटेगराइज करके ऐड कर दउ जे गुटे एसिड्स बा एसिड कंपाउंड के भी मने गुटे आगुटे कैटेगराइज कर दउ जे. बट रिमेंबर ब्रॉडली देयर आर टू टाइप ऑफ कंपाउंड ऑन द बेसिस ऑफ टाइप ऑफ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन. ऑलरेडी मने कहि सारि जे बॉन्ड रो मीनिंग हला फोर्स ऑफ अट्रैक्शन. तो ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन टाइप के नहीं की
तुमर कंपाउंड के बेसिकली दुईटा टाइप रे डिवाइड करा होजी गुडे होजी आयोनिक कंपाउंड आ गुडे होजी कोवेलेंट कंपाउंड हियर आई एम इंक्लूडिंग अनदर वर्ड दैट इज एसिड इन हम आ गुडे एसिड ऐड करू छे तो यू विल द इंपोर्टेंट थिंग इज दैट I have classified this or I have classified the compound into this broadly these two category on the basis of type of bonding ke nei kiri compound e jagare dui ta way re discuss kara hi chi e bonding bisay re tumar first year re gote topic ache chemical bonding sene tumku detail itar bisay re discussion kara jiba this is another very very important chapter इन योर फर्स्ट ईयर सिलेबस ऑलरेडी मु तीनटा सिलेबस रो तीनटा कंटेंट तुमको ऑलरेडी कहि सारी छे गुटे तो बेसिक कांसेप्ट जेंटा हमें कंटिन्यू करू छु ये गुटे चैप्टर आ गुटे चैप्टर को हाला एटॉमिक स्ट्रक्चर जस्ट ट्राई टू रिकॉल दैट और ट्राई टू नो व्हाट यू आर गोइंग टू रीड इन योर फर्स्ट ईयर दैट इज मोस्ट इंपोर्टेंट अबाउट द नॉलेज ऑफ चैप्टर दैट यू आर गोइंग टू बी स्टडी सो एटॉमिक स्ट्रक्चर आ गुटे कहा हितरा लास्ट क्लास रे पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ये गुटे रही था चैप्टर आज आ गुटे मु नुवा चैप्टर कहली सेटा हला केमिकल बॉन्डिंग ऑलरेडी मु कहि दै छी जे दिस इज अ समर कोर्स ए जगह रे सब विषय रे टिके टिके नॉलेज तंको दिया जिवो सो केन प्रकार रो बॉन्डिंग अछि बा केन प्रकार रो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अछि आयोनिक कंपाउंड रे आयोनिक बॉन्ड अछि सो व्हाट इज आयोनिक बॉन्ड ये तंको ए केमिकल बॉन्डिंग रे बहुत डिटेल आकर डिस्कशन करा जिवो कोवेलेंट कंपाउंड रे कोवेलेंट बॉन्ड अछि व्हाट इज अ कोवेलेंट बॉन्ड इट विल बी आल्सो डिस्कस डिटेल इन दैट केमिकल बॉन्डिंग चैप्टर जस्ट फॉर योर नॉलेज आई कैन शेयर सम फ्यू नॉलेज और फ्यू थिंग्स अबाउट आयोनिक बॉन्ड एंड कोवेलेंट बॉन्ड रिमेंबर व्हेनेवर सम बॉन्डिंग टेक्स प्लेस और व्हाटएवर द एलिमेंट्स आर कंबाइनिंग विद ईच अदर दे आर कंबाइनिंग विद ईच अदर by their interaction of electron cloud mane electron ke nei ki hi ba electron sahajya re hi elements mankar bhitre combination houchi element atom bhitre basically tin ta particle thila gote hela electron gote hela remember an atom has three particle eta mu last class re kahithili electron proton aur neutron सो व्हेनेवर केमिकल बॉन्डिंग इज टेक्स प्लेस बा जेते बेले भी एलिमेंट मानकर भितरे बॉन्ड होउचे सेही टाइम रे ए इलेक्ट्रॉन मेजर रोल प्ले करसी नॉट प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन बेसिकली रिमेंबर इलेक्ट्रॉन प्लेस ए मेजर रोल व्हेनेवर देयर इज ए बॉन्डिंग व्हाई इलेक्ट्रॉन यू विल आस्क मी ये भी एटॉमिक केमिकल बॉन्डिंग रे डिटेल भितरे डिस्कशन करा जीवा तो मैं फिर भी प्रीवियस नॉलेज तुमरे थिबा मु कहिबी एटम रो न्यूक्लियस अछि आ न्यूक्लियस भितरे प्रोटॉन आ न्यूट्रॉन रहिसि तार बाहरे बा डिफरेंट डिफरेंट ऑर्बिट बा सेल अछि जेने कि इलेक्ट्रॉन रहुजन आ ई सब इलेक्ट्रॉन रो भी आउटर सेल रे बा बाह्यतम कक्ष रे जेन इलेक्ट्रॉन रहुचे से ही बेसिकली बॉन्डिंग लागि रेस्पोंसिबल आ आ ई सब डिटेल डिस्कशन करा जिबा एटॉमिक स्ट्रक्चर केमिकल बॉन्डिंग रे सो दैट्स व्हाई दिस टू टॉपिक्स आर वेरी वेरी इंपोर्टेंट एज फार एज द केमिस्ट्री कंसर्न तो इलेक्ट्रॉन को नहीं कि ही आयोनिक बॉन्ड और कोवेलेंट बॉन्ड ही छि तबे क्वेश्चन आसला इलेक्ट्रॉन के नहीं कि केंती आ करे आयोनिक बॉन्ड रे देयर विल बी अ कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन दिस इज सिंपल डेफिनेशन देयर विल बी अ कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन एई जगह रे इलेक्ट्रॉन रो कंप्लीट ट्रांसफर हेबा आयोनिक बॉन्ड रे माने गुटे एलिमेंट सपोज एलिमेंट ए अछि आ एलिमेंट बी अछि एलिमेंट ए तार इलेक्ट्रॉन बी के दे दवा बुझियाला एटा सहज भाषा रे बुझा होउछे आ यार विषय रे आहरी डिटेल केमिकल बॉन्डिंग रे डिस्कशन हेबा बार बार में कहू छे कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन जदी गुटे एलिमेंट रु बा गुटे एटम रु जे आ गुटे रिमेंबर मु जे कहू छे एलिमेंट कंबाइन करू छे माने सेही एलिमेंट रो एटम मानकर भितरे ही इंटरेक्शन होउछे डोंट कन्फ्यूज दैट सर व्हाट इज एटम एंड व्हाट इज एलिमेंट एटम के नहीं कि एलिमेंट तैयारी है गुटे एलिमेंट भितरे बहुत गुड़ा एटम अछि क्लियर तो एटम मानकर भितरे इलेक्ट्रॉन रो ट्रांसफर हैला सेही टाइम रे जेन बॉन्ड हबा ताके आयोनिक बॉन्ड कहा जीवा एंड मते जहा लागु छै एटा तुमर 10th क्लास रो स्टैंडर्ड रे भी इट इज देयर जस्ट तुमे ताके इफ यू हैव फॉरगेट इट
देन आई एम मेकिंग यू रिकॉल। आउ जदि इलेक्ट्रोन रि सेयारिंग हवा भाग जदि हवा सपोज ये गोटे इलेक्ट्रोन देला ये गोटे इलेक्ट्रोन देला देन आई कैन से देयर इज शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। व्हेन देयर इज शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन इट इज कॉल्ड ए कोवेलेंट बॉन्ड एंड व्हेन सो इट इज कोवेलेंट बॉन्ड इज बेस्ड ऑन शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। कोवेलेंट बॉन्ड इलेक्ट्रॉन शेयरिंग ऊपर बेस्ड अच्छे आउ आयोनिक बॉन्ड कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन ऊपर बेस्ड अच्छे। क्लियर आयोनिक कंपाउंड माने आयोनिक बॉन्ड थिबा ता भितरे बा आयोनिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अच्छे इतने आयोनिक भी कहीं जे कुहा गला सेने भी डिस्कशन करा जाई पारबा बिकॉज आयन्स इन ए फॉर्मेशन हवा आयन्स माने ए इलेक्ट्रॉन देला बी को माने ए बिकम्स पॉजिटिव एंड बी बिकम्स नेगेटिव जेहेतु इलेक्ट्रॉन रो चार्ज नेगेटिव है आउ यार विषय रे केमिकल बॉन्डिंग रे आहुरी डिटेल भी डिस्कशन करा जाइबा बार बार मैं कहूचे। एंड आयोनिक कंपाउंड रिमेम्बर गुडे आयोनिक कंपाउंड रे देयर मस्ट बी ए मेटल बेसिकली मन रखित मेटल आयोनिक कंपाउंड रे रहिबा जरूरी है। कोवेलेंट कंपाउंड रे देयर मस्ट बी नॉन मेटल कोवेलेंट कंपाउंड कहला माने नॉन मेटल मस्ट रहिबो। नाउ व्हाट इज एसिड एसिड इज ए सब्सटेंस दैट डोनेट एच प्लस जे एच प्लस देई परबा ताके आमे गुटे एसिड कहबा। क्लियर ये मेटल को नेगिरी हवा ये नॉन मेटल को नेगिरी हवा आउ ये गुटे कंपाउंड जेनु की एच प्लस बा हाइड्रोजन आयन जीवा। क्लियर आई होप यू ऑल आर गेटिंग। तो हियर वन पॉइंट यू ऑल विल बी एग्री दैट व्हेन एवर ए बॉन्डिंग इज टेक्स प्लेस वन कॉमन थिंग इज हैपेंड दैट इज द इलेक्ट्रॉन प्ले इलेक्ट्रॉन रो आइदर शेयरिंग होउछे आउ एसिड भी मन रखित ये मोस्टली तुम जेन भी कंपाउंड हेतो तुम आयोनिक को कोवेलेंट को जहां भी को दे इफ इट कैन डोनेट एच प्लस देन इट इज कॉल्ड एसिड। जदि जने एच प्लस दे पारबा ताहले तक आमे एसिड कहमा आउ बेसिकली कोवेलेंट कंपाउंड माने एसिड माने कोवेलेंट कंपाउंड नथिबे आउ ये एच प्लस दोबा देबा कथा हाइड्रोक्लोरिक एसिड एसिड H2SO4 सल्फ्यूरिक एसिड ऑल दीज आर कोवेलेंट कंपाउंड। सो हियर वन एक्चुअली डोंट एसिड इज ए क्राइटेरिया टू जस्ट सेपरेट द और एसिड इज ए कंपाउंड जस्ट टू आइसोलेट देम फ्रॉम दैट इट इज स्पेशली गिविंग एच प्लस। तो तुम एसिड को गोटे कंपाउंड नाई कहीकि आयोनिक कंपाउंड कोवेलेंट कंपाउंड दुईटा टाइप र कंपाउंड कहले भी चलिजा। तो आयोनिक कंपाउंड कोवेलेंट कंपाउंड जेनटा भी कह से इलेक्ट्रोन गोटे मेजर रोल प्ले करुच्छे आउ इलेक्ट्रोन रि शेयरिंग है कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्मेशन है आउ इलेक्ट्रॉन जदि ट्रांसफर है आयोनिक बॉन्ड फॉर्मेशन है। सो यू ऑल मस्ट एग्री दैट देयर मस्ट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन बिटवीन द एटम्स एंड फ्रॉम दिस कॉन्सेप्ट द न्यू टर्मिनोलॉजी कम्स दैट इज वैलेंसी। ओके सो आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन्स टू फॉर्म ए केमिकल बॉन्ड two thing must required one is there must be a transfer of electron I am writing transfer of electron mane jone douche aw jone nouche or there must be sharing of electron to gute element chemical bond formation karbar lagi hele से इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर केमिकल बा एलिमेंट मानकर भितरे केमिकल टू फॉर्म केमिकल बॉन्ड देयर मस्ट बी और टू फॉर्म केमिकल बॉन्ड बिटवीन एटम्स मु लिखि दउ जे और बिटवीन एलिमेंट्स एलिमेंट्स मानकर भितरे केमिकल बॉन्ड फॉर्मेशन हेबा लागी टू थिंग्स मस्ट रिक्वायर आइदर ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन हेबा और शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन हेबा। क्लियर एंड फ्रॉम हियर द कॉन्सेप्ट अराइजेस ऑफ वैलेंसी। What is a valency? Valency of an element is defined as the number of electron shared or lost
or gain. A lost or gained ta transfer of electron category re jauji. माने जने हरौथुबा मस्ट आ जने जस्ट गेन करथुबा जने पाउथुबा जने दउथुबा इट मस्ट टू वर्ड इज इंक्लूडेड इन ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन सो वैलेंसी ऑफ एन एलिमेंट इज डिफाइंड एज द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर्ड और लॉस्ट और गेन बाय इट ये तो हमें लिखी छु एन एलिमेंट लिखी दी छु बाय इट सी एन एलिमेंट के ने इट बुझा वाला बाय इट इन फॉर्मिंग ए कंपाउंड जेते बेले गुटे कंपाउंड फॉर्मेशन होउचे सेई टाइम रे गुटे एलिमेंट जितकीटा इलेक्ट्रॉन जेंडा करि पारे आइदर शेयर करथिबा और हरैथिबा और गेन करथिबा सेई नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के आमे वैलेंसी कहेमा मुर एग्जांपल देबी NaCl नै जाओ NaCl रे Na गोटे इलेक्ट्रॉन Cl को देला व्हाई इट इज गिविंग वन इलेक्ट्रॉन टू Cl इट विल बी डिस्कस इन केमिकल बॉन्डिंग आई एम नॉट गोइंग टू दैट पार्ट राइट नाउ तो Na इलेक्ट्रॉन गोटे देला पर Cl के ये हे गला Na प्लस आउ ये हे गला Cl माइनस प्लस आउ माइनस जत बले रहला तांकर भीतर गोटे अट्रैक्शन हबा आउ ने सही अट्रैक्शन के ने आयोनिक बॉन्ड कहा जिबा आउ से आयोनिक बॉन्ड हे की बा से अट्रैक्शन माध्यम रे ए जगह रे NaCl कंपाउंड तैयारी हबा तो ए NaCl कंपाउंड जन तैयारी हला से ने Na प्लस आयन रहला आ Cl माइनस आयन रहला इने क्वेश्चन उठला Na रो वैलेंसी केते गुटे इलेक्ट्रॉन देला तो Na रो वैलेंसी ने प्लस 1 को हा जीवा क्लोरीन रो वैलेंसी केते से गुटे इलेक्ट्रॉन नेला तो तार वैलेंसी माइनस 1 को हा जीवा इज इट क्लियर टू ऑल तो इलेक्ट्रॉन जन जितकीटा लॉस करबा सेटा तार वैलेंसी कहा जीबा आउ आयोनिक बॉन्ड के इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड भी कहा सी सो एक्चुअली तो इतर विषय में डिस्कशन करवार लगे राइट नाउ आई एम नॉट इंटरेस्टेड नहले इतर विषय रे आहुरी डिस्कशन करा जाई परबा इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड भी कहा जाई परबा क्लियर तो शेयरिंग के जे जीवो मिथेन इफ यू विल रिकॉल द स्ट्रक्चर ऑफ मिथेन तुम मन थिबा सी एच एच H. This is the structure of methane. Here, what is happening? Carbon is sharing its 4 electron with 4 hydrogen. Am I correct? So now here you can use the term that carbon is sharing its 4 electron. So what is the valency of carbon here then? Valency of carbon is 4. Why valency of carbon will be 4? Right now we will not discuss about it. So number of electron jane jetiki da share karba. किमा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जने जतकीटा ट्रांसफर बा लॉस किमा गेन करबा ताके तार वैलेंसी कोआ जिबा इज इट क्लियर टू ऑल सो दिस इज अबाउट योर वैलेंसी एंड नाउ आई विल फोकस ऑन दिस आयोनिक कंपाउंड पर्टिकुलरली इन दिस आयोनिक कंपाउंड यू विल एग्री दैट देयर आर टू टाइप ऑफ आयन आर देयर वन इज पॉजिटिव आयन एंड अनदर वन इज नेगेटिव आयन These positive ions are called. So, जितेबेले इटा गोटे कोवेलेंट कंपाउंड शेयरिंग हला माने कोवेलेंट कंपाउंड आउ जदि ट्रांसफर हला ताहले ताके कुहा गला आयोनिक कंपाउंड तो जितेबेले भी आयोनिक कंपाउंड फॉर्मेशन हेथिबा सेने आयन मस्ट तयारी हेथिबा आयन्स भी केन प्रकार रो गोटे पॉजिटिव आयन आउ गोटे नेगेटिव आयन तयारी हेथिबा क्लियर पॉजिटिव आयन बाय द लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन नेगेटिव आयन बाय द गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन तो आयोनिक कंपाउंड इफ इट इज सेइंग मीन्स देयर मस्ट बी आयन्स टू ओपोजिट आयन मस्ट रहिबे ओपोजिट आयन माने दुइगो चार्ज अलग अलग रहिबा सेई ओपोजिट आयन रु गोटे पॉजिटिव आयन रहिबा रिमेम्बर टू ओपोजिट आयन्स आयन रो आउ गोटे ना हला रेडिकल्स आयन्स मानक रेडिकल्स भी कहा जाए सो देयर मस्ट बी टू ओपोजिट रेडिकल्स तो गुटे हवा पॉजिटिव आयन और पॉजिटिव रेडिकल और अलग अलग ना अच्छे और कैटायन और बेसिक रेडिकल एंती आकार तीन टा ना दिया चार पांच टा ना अच्छे जान डा कहले चलवा तो आयोनिक कंपाउंड जदि कहला देयर मस्ट बी ए पॉजिटिव आयन व्हिच इज आल्सो कॉल्ड कैटायन और बेसिक रेडिकल और पॉजिटिव रेडिकल सिमिलरली देयर विल बी अनदर आयन इन दैट आयोनिक कंपाउंड negative ion which is called
which is called negative radical also, and this is called anion, or it is called acid radical, or it is called acid radical. The ions बा radicals जेंडा भी हला ionic compound रे positive ion रहेबा और negative ion रहेबा. Positive ion के cation को हाजिबा, negative ion के anion को हाजिबा. Positive ion के basic radical भी को हाजिबा और negative ion के acid radical भी को हाजिबा. इता के basic radical और acid radical किंती को हागला मैं तुमको जस्ट टिके बुझवा ले कोई पार भी. सो आमर जो NaCl जन ionic compound तैयारी हला, ये दुईटा substance रु तैयारी हला. गुटे होचे NaOH आ गुटे होचे कोई पारबो HCl. ए जगह रे NaOH हला गुटे बेस आ HCl हला गुटे एसिड. तो तुम्हें जो देखबो NaOH रु बाहरला Na प्लस आ OH माइनस, HCl रु बाहरला H प्लस आ Cl माइनस. तो Na प्लस आ Cl माइनस मिसिकी बाहरला NaCl. तो इन्हें नोटिस करो ए जो NaCl रे Na प्लस केन पार्ट रो आसला बेस रु, तो सेति लागि पॉजिटिव आयन मानन को बेसिक रेडिकल को हागला. आ Cl माइनस केन नु आसला एसिड रु प्लस वाटर बारी दिबा जेंडा कि गुड एसिड रु आसला, सो सेति लागि तगे एसिड रेडिकल को हागला माइनस पार्ट के, आ बेसिक रेडिकल को हागला. पॉजिटिव पार्ट ता जेतु बेस रु आसु जेतु लागि बेसिक रेडिकल, नेगेटिव पार्ट जेतु एसिड रु आसु सेला हला एसिड रेडिकल. रिमेम्बर इटा जले गुटे आयन गुटे, तो इटा भी मन रखित एटम जदि गुटे इलेक्ट्रॉन लॉस कला ताले वन पॉजिटिव, इफ इट इज लूजिंग टू इलेक्ट्रॉन टू पॉजिटिव, माने वैलेंसी टू हे गला. इफ इट और प्लस टू, इफ इट इज लूजिंग थ्री इलेक्ट्रॉन माने प्लस थ्री, इफ इट इज लूजिंग फोर इलेक्ट्रॉन माने प्लस फोर. सिमिलरली एटम इफ इट गेन वन इलेक्ट्रॉन it is one negative, if it is gaining two electron it is two negative, if it is gaining three electron it is three negative. mana valency 1 2 3 4 se plus 1 plus 2 plus 3 plus 4 bhi hi parba, se the minus 1 minus 2 minus 3 bhi hi parba. bujhiyo ji, to valency kevala je 1 hava mane nai. to e hisab re ions man ko bhi ba basic radicals man ko bhi alaga alaga na diya hai ji. जेंति की बेसिक रेडिकल मानकर वैलेंसी जदि 1 रहिबा, इफ वैलेंसी इज 1, ध्यान दवा आई एम गिविंग यू हियर हियर ए चार्ट. वैलेंसी जदि बेसिक रेडिकल मानकर जदि 1 रहिबो, देन यू विल से दिस आर मोनोवेलेंट आयन बा मोनोवेलेंट एसिड. आम एसिड रेडिकल पहिला जों पॉजिटिव अछि माने एसिड, नेगेटिव अछि माने सॉरी आई थिंक आई हैव yes, if it is a positive then it is called basic radical. so actually this name will be changed, this is a list of basic radical and this is the list of, sorry for this mistake, acid radical. okay, to jodi positive ache to sabu basic radical ko hagala, negative ion jodi ache sabu acid radical ko hagala. thik achi, एई जगह रे जदी वैलेंसी 1 अछे ताले मोनोवेलेंट बेसिक रेडिकल को हाजिबा बा मोनोवेलेंट आयन को हाजिबा, मोनोवेलेंट आयन. आ जदी वैलेंसी जदी 1 अछे, वैलेंसी जदी 2 अछे ताले बाईवेलेंट आयन को हाजिबा, वैलेंसी 3 जदी अछे ट्राईवेलेंट को हाजिबा, वैलेंसी 4 जदी अछे टेट्रावेलेंट को हाजिबा. सेंती एसिड रेडिकल रे भी मोनोवेलेंट बाईवेलेंट ट्राईवेलेंट टेट्रावेलेंट वर्ड लगा जाई परबा. एटा वैलेंसी के निगरी को हाजाउ जी. वैलेंसी 1 हले 2, वैलेंसी 2 हले बाई, वैलेंसी 3 हले ट्राई, वैलेंसी 4 हले टेट्रा. मोनोवेलेंट रो केतेटा एग्जांपल हला, ओडे हला पोटासियम सोडियम, मु कहि बि CU प्लस के क्यू प्लस को आसी, Hg प्लस मर्क्यूरस, सिल्वर, एमोनियम, गोल्ड. एई चार्ट तमे आमे एई चार्ट विषय रे नेक्स्ट क्लास रे पूरा डिटेल डिस्कशन करमा. अब ए चार्ट रो यूज भी मु नेक्स्ट क्लास रे डिटेल डिस्कशन करबी. फॉर टुडेस क्लास वी हैव डिस्कस, और इन द टुडेस क्लास वी हैव डिस्कस डिटेल अबाउट द कंपाउंड. अब रेडिकल विषय रे भी हम डिस्कशन कला. अब ए चार्ट तुम्हें स्क्रीनशॉट नहीं जाओ, ए चार्ट तुम्हें नेक्स्ट क्लास रे लिखि देथिबो, ए चार्ट टा कंप्लीट करथिबो. अब ए चार्ट रो यूज काना,
ई चार्ट रे कहा के केन ना रे पढ़सन आम नेक्स्ट क्लास रे पूरा डिटेल डिस्कशन करमा। सो आम नेक्स्ट क्लास रे टॉपिक हबा ये जो बेसिक रेडिकल और एसिड रेडिकल रे यूज काना हबा और इतांगु आम केंदी आकरे केन ना रे काना बेरी बीए माने काना बेरियम सीए माने कैल्शियम एमजी माने मैग्नीशियम एमएन माने मैंगनीज जेडएन माने जिंक एफई माने आयरन एनआई माने निकेल सीओ माने कोबाल्ट सीडी माने कैडमियम एसएन माने टीन पीबी माने लेड सीयू टू माने कॉपर एल माने एल्युमिनियम सीआर माने क्रोमियम एफई माने आयरन एयू माने गोल्ड एमएन माने मैंगनीज एसएन माने टीन पीबी माने लेड पीटी माने प्लाटिनम मुना माने कहि भी दउ छे बट यार समस्त ओएच माइनस माने ओएच माने हाइड्रोक्साइड एच माने हाइड्राइड एच माइनस माने हाइड्राइड फ्लोराइड क्लोराइड ब्रोमाइड आयोडाइड इधर नाम लिखा ही एच सीओ थ्री माइनस माने बाइकार्बोनेट एनओ टू माइनस माने नाइट्राइट एच सीओ एसओ थ्री माइनस माने बाइसल्फाइड एनओ थ्री माइनस माने नाइट्रेट सीओ थ्री टू माइनस माने कार्बोनेट सीओ फोर टू माइनस माने क्रोमेट सीआर टू ओ सेवन टू माइनस माने डाइक्रोमेट एस टू माइनस माने सल्फाइड SO4 2 minus माने sulfate, O2 minus माने oxide, N3 minus माने nitride, PO4 3 minus माने phosphate, FeCN6 3 minus माने ferric cyanide, P3 minus माने phosphide, FeCN6 4 minus माने ferrous cyanide. मैं समस्त को नाम माने कही देली, इटा तो मैं समस्त लिखी थी बखाता रे, यार यूज अमे नेक्स्ट क्लास रे डिस्कशन करवा. Thank you, student. If you have not subscribed this channel, then please subscribe the channel. And like the video. Thank you.